जय श्री राम। भगवान प्रवर्षण गिरी पर वर्षा ऋतु का वर्णन हुआ। अब आगे की कहानी आप सुनिए। हरित भूमि तृण संकुल रामा, समुझ पर ही नहीं पंथ सिया रामा। जिमि पाखंड बाधते रामा, गुप्त होई सद ग्रंथ सिया रामा। पृथ्वी हरी हरी घास से ढकी है, जिससे रास्ता नहीं दिखाई पड़ता। जैसे पाखंडी लोगों के विवाद से सदग्रंथ लोप हो जाते हैं। दादुर धुनि चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़हि जनु बटु समुदाय। नौ पल्लव भय विटप अनेका, साधक मन जस मिले विवेका। चारों ओर मेढकों की बोली ऐसी सुहावनी लगती है, मानो ब्रह्मचारी वेद पढ़ रहे हों। बहुत से वृक्ष नए पत्तों के निकलने से ऐसे शोभित हो रहे हैं, जैसे साधक का मन ज्ञान उत्पन्न होने से होता है। अर्क जवास पात बिनि भयउ, जस सुराज खल उद्दम गयउ। खोजत कतहु मिलहि नहीं दूरी, करई क्रोध जिमि धर्म ही दूरी। मदार और जवासा के पत्ते झड़ जा गए हैं। जैसे अच्छे राज्य में दुष्टों का उद्यम जाता रहता है, ढूंढने से भी धूल नहीं मिलती। जैसे क्रोध धर्म का नाश कर देता है। शशि उत्पन्न सोह मही कैसी, उपकारी कै संपत्ति जैसी। निशितम धन खद्योत विराजा, तनुदंड भी कर मिला समाजा। खेती से भरी हुई पृथ्वी ऐसी शोभायमान हो रही है, जैसे उपकारी पुरुष का यश। अंधेरी रात में जुगनू ऐसी शोभा पा रहे हैं, मानो दम्भियों का समाज इकट्ठा हुआ है। महावृष्ट चली फूटी की आरी, जिमि सुतंत्र भय बिगरहि नारी। कृषि निरावहि चतुर किसाना, जिमि बूधत जहि मोह मद जाना। अधिक वर्षा होने से खेती की क्यारियां फूट चली हैं। जैसे स्वतंत्र होने से स्त्रियां बिगड़ जाती हैं। चतुर किसान खेती निरा रहे हैं। जैसे सज्जन मोह मद और अहंकार को दूर कर देते हैं। देखियत चक्र बाक खग नाही, कलिह पाई जिमि धर्म पराही। ऊसर बरसई तृण नहीं जामा, जिमि हरिजन हिय उपजन कामा। चक्रवाक पक्षी कहीं दिखाई नहीं पड़ते। जिस प्रकार कलिकाल में धर्म चले जाते हैं, ऊसर में वर्षा होने पर भी घास तक नहीं जमती। जैसे संतों के हृदय में काम पैदा नहीं होता। विविध जंतु संकुल मही ब्राजा, प्रजा बाढ़ जिमि पाई सुराजा। जहाँ तह रहे पथिक थकिनाना, जिमि इंद्रिय गण उपजे ज्ञाना। नाना प्रकार के जीवों से वृक्ष पृथ्वी वैसी ही सुशोभित है, जैसे सुराज्य में प्रजा बढ़ती है। जहाँ तहाँ अनेक बटोही थक कर ठहरे हैं। ज्ञान उत्पन्न होने से इंद्रियां स्थिर हो जाती है।
कबहु प्रबल वह मारुत रामा, जहाँ तह मेघ बिलाहि सिया रामा। जिमि कपूत के उपजे रामा, कुल सधर्म नसाई सिया रामा। कभी तेज हवा चलती है जिससे मेघ जहाँ तहाँ गायब हो जाते हैं, जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने से कुल के श्रेष्ठ धर्माचरण नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस मह निबिड़तम रामा, कबहु क प्रगट पतंग सिया रामा। बिनसई उपजई ज्ञान जिमि रामा, पाई कुसंग सुसंग सिया रामा। कभी बादलों से दिन में अंधेरा हो जाता है, कभी सूर्य निकल जाते हैं। जिस प्रकार बुरी संगत को पाकर ज्ञान नष्ट हो जाता है और सुसंगत को पाकर प्रकट हो जाता है। वर्षा बिगद शरद ऋतु आई, लक्ष्मण देखहु परम हाई। फूले काश सकल मही छाई, जनु बरसाकृत प्रगट बुढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो, वर्षा बीत गई और परम सुंदर शरद ऋतु आ गई। फूली हुई काल सारी पृथ्वी पर छा गई है, मानो वर्षा ने अपना बुढ़ापा प्रकट किया है। उदित अगस्ती पंथ जल शोषा, जिमि लोह भई शोषण संतोषा। शोषई संतोषा। सरिता सर निर्मल जल सोहा, संत हृदय जस गत मद मोहा। अगस्त के तारे ने उदय होकर रास्तों के जल को सोख लिया है, जैसे संतोष लोभ और लोभ को दूर कर देता है। नदियों और तालाबों का निर्मल जल सुशोभित है, मानो मोह से रहित संतों का हृदय है। रस रस सुख सरिस सर पानी, ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी। जानि शरद ऋतु खंजन आए, पाई समय जिमि सुकृत सुहाए। जैसे ज्ञानी पुरुष ममता को छोड़ देते हैं, वैसे ही नदियों व तालाबों का पानी धीरे धीरे सूख रहा है। शरद ऋतु जानकर खज्जन पक्षी जा रहे हैं, सज्जन पक्षी जा रहे हैं, जैसे समय पाकर सुकर्म आ जाते हैं। पंकुन रेणु सोही असी धरनी, नीति निपुण निप कै जसी करनी। जल संकोच विकल भई मीना, अबुध कुटुम्बी जिमि धनहीना। बिना धूल और कीचड़ के पृथ्वी ऐसी सुशोभित है जैसी नीति में चतुर राजा की करनी। कहीं कहीं जल के कम होने से मछलियाँ दुखी है, जैसे मूर्ख कुटुंबी धनहीन होने से दुखी होते हैं। बिनु धन निर्मल सोह आकाशा, हरिजन ऊपरी हरि सब आशा। कहु कहु वृष्टि सारधि थोरी, कहु एक पाऊ भगति जिमि मोरी। बिना बादल का आकाश ऐसा शोभित है, जैसे भक्त सब आशाओं को छोड़कर सुशोभित होता है। कहीं कहीं शरद ऋतु में थोड़ी थोड़ी वर्षा हो जाती है, जैसे कोई बिरले ही मेरी भक्ति पाते हैं। चले हरसी तजी नगर निप रामा, तापस बनिक
भिखारी सिया रामा, जिमि हरि भगत पाई श्रम रामा, तजहि आश्रमी चार सिया रामा। राजा, तपस्वी, व्यापारी और भिखारी प्रसन्न होकर नगर छोड़कर चल दिए। जैसे हरि भक्त पाकर चारों आश्रम साधन रूपी श्रम को छोड़ देते हैं। सुखी मीन जे नीर अगाधा, जिमि हरि शरण न एक बाधा। फूले कमल सोह सर कैसे, निगुण ब्रह्म सगुण भय जैसे। गहरे पानी की मछलियाँ सूखी हैं, जैसे भगवान की शरण में जाने पर एक भी बाधा नहीं होती। तालाब कमलों के फूलने से कैसी शोभा दे रहा है, जैसे निर्गुण ब्रह्मा सुगुण होने पर शोभित होता है। गुंजत मधुकर मुखर अनूपा, सुंदर खगरव नाना रूपा। चक्रवाक मन दुख निसिपेखी, जिमि दुर्जन पर संपत्ति देखी। भौरे अनुपम गुंजार कर रहे हैं तथा पंछी नाना प्रकार की बोली बोल रहे हैं। चकवे रात्रि को देखकर वैसे ही दुखी हो रहे हैं, जैसे दुष्ट पराये धन को देखकर होते हैं। चातक रटत तृषा अति होही, जिमि सुख लहै न शंकर द्रोही। सरदा तप निशि शशि अपरहि अपहरई, संत दरस जिमि पातक डरई। पपिया मारे प्यास के रट लगाए हैं, जैसे महादेव जी का द्रोही कभी सुख नहीं पाता। शरद ऋतु में गर्मी को रात का चंद्रमा हर लेता है, जैसे संतों के दर्शन से पाप दूर हो जाते हैं। देखी इंदु चकोर समुदायी, चित वही जिमि हरि जन हरि पाई। मसक दंश बीते हिम त्रासा, जिमि दुजोह किए कुल नासा। चकोर के झुंड चंद्रमा की ओर टकटकी लगाए हैं, जैसे भक्त भगवान को पाकर उनके दर्शन करते हैं। मच्छर व डांस सर्दी में के डर से नष्ट हो गए हैं, वैसे विप्र से बैर करने से कुल का नाश होता है। जय श्री राम। आगे की कथा हम आपको आगे सुनाएंगे। कृपया सब्सक्राइब करते रहिए, बेल आइकन की बटन दबाइए और भगवान का नाम लेते रहिए। भगवान ही सब कुछ है। कलयुग के वही राजा हैं, उनका ही नाम से सभी दुख दरिद्र दूर होंगे। जय जय श्री राम।